देती है। गोली से प्राणी खत्म हो जाता है, मर जाता है, लेकिन गोली जब तक जीवन है और तब तक वो खटकती रहती है। आज वही ध्रुव जी महाराज उन बातों को सुन करके और वहां से सशक्त हुए चल पड़े। उत्तानपाद महाराज ने एक शब्द भी अपने मुख से नहीं कहा। वही ध्रुव जी महाराज रोते हुए जा रहे, इस बात से जा रहे हैं कि जैसे आपने देखा होगा कि कहीं पर सर्प बैठा हो और सर्प में छोटे छोटे बालक उसमें डींग मार दे तो वो सिसकारी भरता हुआ, फुसकारी भरता हुआ वहां से दौड़ता है। उसी भाग से ध्रुव जी महाराज सिसकते हुए, रोते हुए और अपनी मैया की तरफ चल पड़े। इधर जब सुनीति के पास ध्रुव जी महाराज आए, रो रहे। अब किसी भी मैया का बालक अगर रोता हो तो माँ को बड़ा कष्ट होता है। सुनीति ने कहा, बेटा क्या बात हो गई?